ये लड़का भागकर सीधा 100वीं मंजिल से कूद गया और 200 मीटर से भी ऊंची इस बिल्डिंग में और भी काफी सारे लोग रहते थे, जिन्हें जैसे ही इस लड़के के कूदने की वजह पता पड़ी वो लोग भी एक एक करके इस बिल्डिंग से कूद गए। और ऐसा इन लोगों ने मरने के लिए नहीं करा था, ये लोग तो बस जल्द से जल्द पहुंचना चाहते थे नोएडा सेक्टर 66 बमूरा शर्मा इलेक्ट्रॉनिक पर, क्योंकि इन लोगों को पता पड़ चुका था कि शर्मा इलेक्ट्रॉनिक पर मिल रहा है 500 से 1000 रुपए में एसी और कूलर, वो भी कहीं की भी आईडी पर आसान किस्तों पर और क्रेडिट कार्ड पर कैशबैक भी। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग भी आ जाइए नोएडा सेक्टर 66 बमूरा शर्मा इलेक्ट्रॉनिक पर अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लेकर।